गुजरात की म्यूनिसिपल कमेटी जलालपुर जट्टा सबसे पहले शहर जलालपुर जट्टा का बारिशी पानी शहर से बाहर निकालने में कामयाब नजर आई है। जलालपुर जट्टा में भी काफी ज्यादा बारिश हुई, मगर देखा गया कि चीफ ऑफिसर जो नवीद अशरफ और सेंट्री इंस्पेक्टर जो अंसर शबान की जेर निगरानी बल्दिया की जो सफाई टीमें थी, उनने पहले ही नालों की बेहतरीन सफाई कर रखी थी, जिसके बायस जलालपुर जट्टा का इलाका जो है बारिशी पानी में उस तरह डूबा नजर नहीं आया। शहर के 6 बड़े नाले जो थे, उनकी बारिश के दौरान भी मुसलसल जो है सफाई का अमल जारी रखा गया, जिसके बाद देखा गया कि वहां पर सफाई के बेहतरीन इंतजाम नजर आए और शहर जलालपुर जट्टा जो है 2 रोज मुसलसल बारिश के बावजूद डूबने से बचा रहा। अभी भी बारिश का सिलसिला जारी है, ताहम जलालपुर जट्टा में चौधरी नवीद अशरफ चीफ ऑफिसर और सेंट्री इंस्पेक्टर चौधरी अंसर शबान की जेर निगरानी जलालपुर जट्टा में नालों की सफाई का अमल बेहतरीन जारी है, जबकि अंदरूनी शहर जो है नालियों की सफाई पहले ही बेहतरीन करवाई गई थी, जिसके बाद अंदरूनी शहर किसी भी इलाका में बारिशी पानी नजर नहीं आया। ताहम अड्डा टमटम और जो चांदनी चौक है, वहां पर थोड़ी देर के लिए पानी खड़ा रहा, मगर उसके दौरान भी इस बात को यकीनी बनाया गया कि बारिश के थमते ही पानी को बाहर निकाल दिया जाता था, जिस पर शहरी चीफ ऑफिसर जो नवीद अशरफ और सेंट्री इंस्पेक्टर चौधरी अंसर शबान और सफाई अमला को उनने खराज तहसीन पेश किया है। रिपोर्ट आकाश नियाजी, गुजरात।